हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे नए वीडियो में। आज मैं एक ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। आइए दिखाता हूँ ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग। चाहिए लेके आता हूँ प्रोडक्ट। ये रहा मेरा ब्लूटूथ का स्पीकर। मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ क्या निकलता है इसके अंदर से। ये इस सेट में होगा स्पीकर। देखिए पूरा इसको ऑन करने के लिए एक वॉल्यूम का बटन है यहाँ पे, देख लीजिए। इसको मैं ऑन करता हूँ। Welcome to Blue Fire Music World. Bluetooth Mode. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को लाइक करके जाएगा।